नमस्कार दोस्तों, आज हम रिव्यू करेंगे कॉफसिल और स्ट्रेप्सिल। ये दो पिपरमेंट है जो हमें सोर थ्रोट होता है या फिर गले का प्रॉब्लम होता है या फिर गले में खराश रहती है या फिर जिन लोगों को सर्दी खांसी रहती है और गले में सूजन आ जाती है, इन्फेक्शन गले में हो जाता है, थ्रोट इन्फेक्शन होता है, उसके लिए यूज़ होता है ये पिपरमेंट। आप यहाँ पे देख सकते हैं, बड़ी प्यारी सी है, ये कलर में पैकिंग में आती है इस तरह से। ये ऑरेंज कलर में आता है और फिर ये पाइनएप्पल फ्लेवर वाला है और दूसरा ये इसमें जिंजर फ्लेवर का भी आता है। तो ये सब, ये दोनों के कॉफसिल आप यहाँ पे देख सकते हैं। ये 10 गोली आती है और वो इसकी प्राइस है 30 रुपीज़, 30 रुपये। और इसी तरह के आपने नाम सुना होगा स्ट्रेप्सिल, गले के लिए यूज़ होती है। ये स्ट्रेप्सिल है, आप यहाँ पे देख सकते हैं स्ट्रेप्सिल। तो ये स्ट्रेप्सिल वो 24 रुपीज़ की आती है। 8 कैप्सूल का ये गोली का पैकिंग आता है, ठीक है। तो दोस्तों, आप जानते हैं ये किस तरह से काम करता है। तो इसमें 2 दवाई है, डाइक्लोरोबेंजाइल अल्कोहल और अमाइलमेटाक्रेसोल। तो ये दोनों दवाई क्या करता है, एंटीसेप्टिक है, वो जो बैक्टीरिया को किल करता है। ये दवाई हमारे गले में जब भी इन्फेक्शन लगता है, जिस बैक्टीरिया से इन्फेक्शन लगता है उस बैक्टीरिया को ये किल कर देता है। दोनों दवाई है जो अमाइलमेटाक्रेसोल और डाइक्लोरोबेंजाइल अल्कोहल, ये दोनों दवाई उसको किल कर देता है और उसकी वजह से हमारे गले में जो खुजली आती है या फिर हमें गले में जलन होती है या फिर खराश रहती है, वो कम हो जाती है। और इसे किस तरह से लेना है, तो इसे एक आप लोग गोली चबाने, इसे गोली मुंह में लेने के बाद उसे आपको चबाते रहना है और उसकी वजह से जो इसमें से दवाई निकलेगा वो दवाई हमारे गले में जाएगा और वहाँ पे जो बैक्टीरियल इन्फेक्शन है उसको क्लियर कर देगा, ठीक है। तो इसे 5 से 7 मिनट तक इसे मुंह में रखना है, ये पिघल जाएगी। पिपरमेंट की तरह इसे यूज़ करना है और इसे आप लगातार 3 घंटे के बाद फिर से दूसरा है ये पिपरमेंट, ये स्ट्रेप्सिल या फिर कॉफसिल, आप इसे ले सकते हैं, ठीक है। तो इस तरह से आप दिन में इसे 8 या 10 को लेकर, बहुत ही ज़्यादा इन्फेक्शन है, बहुत ही ज़्यादा खराश है, तो इसे 8 या 10 पिपरमेंट आप दिन में ले सकते हैं। कॉफसिल या फिर स्ट्रेप्सिल 8 या 10 गोली ले सकते हैं, ठीक है। और इसे 3 घंटे में बाद याद रखना है, एक गोली खाने के बाद कम से कम 3 घंटे का बीच में टाइम रखना है, उसके बाद इसे यूज़ करना है, ठीक है। तो दोस्तों, ये था रिव्यू हमारा कॉफसिल और स्ट्रेप्सिल, ये दोनों में। अगर इसमें है ना, स्ट्रेप्सिल में आप ऑरेंज फ्लेवर आता है और इसमें जिंजर फ्लेवर भी मार्केट में अवेलेबल रहता है। तो जिंजर, तो जिन लोगों को बहुत ही ज़्यादा तकलीफ है गले में, तो जिंजर, उसके लिए जिंजर फ्लेवर बेस्ट रहता है। और ये ऑरेंज फ्लेवर ये बिल्कुल स्वीट रहता है, पिपरमेंट की तरह मीठा रहता है, ठीक है। तो दोस्तों, ये था रिव्यू कॉफसिल और स्ट्रेप्सिल का। अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगे तो इसे लाइक और शेयर कीजिए। जय हिंद, वंदे मातरम।